आज का दिन मेरे लिए बहुत ही खास था। हाय, मैं हूँ अमित। मेरे इस गोल चिप ब्लॉग में आप सबको स्वागत करते हैं। फिर सुबह सुबह चाय पी के दिन का शुरुआत किया। उसके बाद मुर्गियों को लेके आ गया खेत में। और आज है मेरा चिकन फार्मिंग का डे 31। रोज की तरह आज भी गया था स्कूल, लेकिन आज स्कूल से छुट्टी लेके आ गया क्योंकि अभी मुझे जाना है कैटरिंग पर। कैटरिंग जाने से पहले मैं आ गया विराट के घर देखने। हमारे ब्रांड के लिए वीडियो एडिटिंग चल रहा है। आज हमने यूएनएबी नाम से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर पेज क्रिएट किया है और वहाँ पर हमारे ब्रांड से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलेगा। वही सब देख के मैं चल पड़ा कैटरिंग की ओर और वहाँ जाके ही हमारा कैटरिंग का ड्रेस लगा लिया। तभी तो लोग समझेंगे कि हम लोग कैटरिंग के लोग हैं। उसके बाद सारे काम को जल्दी जल्दी निपटा लिया क्योंकि ये नेपाली लोगों की शादी है, इसीलिए दिन में ही आएंगे लोग खाना खाने के लिए। इसीलिए सारे काम को जल्दी जल्दी करके लोगों को खाना देना शुरू कर दिया। फिर धीरे धीरे से लोग आते रहे और हमारी तरफ से जितना हो सके हमने इतने अच्छे से खाना सर्व करने की कोशिश की। फिर हम लोगों ने खाना खा के हमारा काम को कर दिया खत्म। और आज मेरे लाइफ में पहली बार नेपाली शादी देखा। इसी तरह आज के दिन को खत्म किया और मिलते हैं कोई इंटरेस्टिंग ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय।